नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब। होपफुली आप सब ठीक होंगे। तो आज की इस नई वीडियो में आपका स्वागत है, जो कि होने वाली है जुपिटर 125 के जो इंडिकेटर की जो साउंड आती है भाई, जब भी हम टर्न करते हैं इंडिकेटर तो उसकी साउंड को हम बंद करने वाले हैं। उसके ऊपर आज ये सारी वीडियो बनने वाली है। तो हम पहले तो यार इसकी जो एसेसरीज है वो निकाल लेंगे, ठीक है। जो आप एसेसरी वगैरह देख रहे हो ये लगी हुई है भाई, ठीक है। मेरी आपने पिछली वीडियो देखी होगी, उसमें मैंने क्या किया था, उसमें मैंने जो ये अपना जो स्टैंड है कि अपने ऊपर जो स्टैंड आता है उसकी जो आवाज़ थी, साउंड थी, उसको मैंने बंद किया था। अब हम इसके अंदर ये खोल के उस साउंड को हम बंद करने वाले हैं, ठीक है। तो अंत तक बने रहिएगा वीडियो में। तो भाई हमने यहाँ पे भाई जो हमारी जुपिटर है वो अपने ओपन कर ली है। ओपन करने कुछ नहीं भाई, ये इसकी जो एसेसरीज है वो ये रही। जिससे भाई 4 नट लगे हुए थे इसके, वो हमने खोल दिए हैं। और ये तो ये चीज़ थी भाई इसकी, जो मैं आपको दिखाता हूँ भाई। ये कुछ ये चीज़ ऐसे लगी होती है, ये इनके अंदर फंसे होते हैं भाई नट इसके अंदर, जो मैं आपको अभी ओपन करके दिखाए हैं। ये चीज़ ऐसे थी भाई कुछ, और ये चीज़ ऐसे अटकी हुई थी, और हल्का सा धक्का देना भाई, ये चीज़ आपकी बाहर आ जाएगी। और उसके बाद हमने क्या करना है, अभी देखो आपको साउंड सुनने को मिल रही होगी, ये देखो ये साउंड हमें यहाँ से सुनने को मिल रही है, ठीक है, ठीक है। दोनों इंडिकेटर से आवाज़ आ रही है प्रॉपर, ठीक है। और ये वाली वायर जो हमने निकाली थी पहले, वो कौन सी, जो हमने सर्विस सेंटर में जाके निकाली थी, वो भाई क्या था, इसमें हमारी जो स्टैंड है उसकी साउंड को बंद करने के निकाली थी, जो वो स्टैंड है। अब देखो आपको ये साउंड सुनने को नहीं, अगर हम वो वायर हम इसको अटैच कर देंगे तो आपको वही बीप हमें सुनने को मिलेगी। तो अभी कोई बीप नहीं आ रही है भाई, जिससे मुझे इरिटेशन होती थी। अब वो चीज़ हमने बंद कर दी है, ठीक है। अब हमने क्या करना है, अब मुझे भाई क्या हो रहा है कि मैं यार पूरी की पूरी आवाज़ बंद करना चाहता हूँ इसकी, जो इंडिकेटर से आती है। तो मैं इसको प्लग को सिर्फ प्लग आउट कर दूंगा यहाँ से। इसको हल्का सा प्रेस करना है आपको, और मैं आपको अब इंडिकेटर ऑन करके दिखाता हूँ, ठीक है। ये राइट का इंडिकेटर होगा, कोई साउंड नहीं मिल रही है आपको। लेफ्ट का भी इंडिकेटर ऑन करके दिखाता हूँ, कोई भी साउंड हमें सुनने को नहीं मिल पा रही है। तो हमने क्या करना है, इजीली इसको टेप कर देना है, ठीक है। यहाँ पे हम इसको ऐसे ही दबा देंगे, टेप के साथ रोल कर देंगे। तो इसको एज इट इज़ रखना है, जब आप इसकी कोई भी साउंड नहीं चाहते हैं तो, ठीक है। तो मैं अभी आपको इसको टेप के साथ इसको रोल कर देता हूँ। तो यार हमने बिल्कुल अच्छे से यहाँ से रोल कर देना है इसको, ताकि यार देखो अगर कल को आप वॉशिंग वगैरह भी करोगे ना तो इसके अंदर पानी वगैरह भी ना जाए, उससे भी आपको इसको ढकना है, ठीक है, ताकि जो आपके प्लग हैं ख़राब ना होए। तो यार देखा आपने, जैसे कि मैंने कहा पूरा का पूरा ये जो चीज़ है दोनों की दो, इसको यहाँ से ताकि पानी ना घुसे, मैंने इसको अच्छे से यहाँ से बंद कर दिया टेप की मदद से। तो इसको एज इट इज़ रख देना भाई यहाँ पे, ठीक है। अब आप वगैरह इंडिकेटर वगैरह जलाओ या कुछ भी जलाओ भाई, आपके अभी साउंड नहीं आएगी, ठीक है। तो अब इसको हम वैसे ही बंद कर देते हैं जैसे खुली थी भाई ये चीज़। तो भाई ये तो जो वीडियो थी ये तो हमने पूरी की पूरी इसको बनाई थी कि हमने इंडिकेटर्स की जो साउंड है वो कैसे बंद करती हैं, ठीक है। एक छोटा सा वीडियो था दोस्तों आपके लिए, जो मैंने आपके साथ जो जानकारी थी वो शेयर करी है। वीडियो को देखने का आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में। प्लीज़ चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिए, और आने वाली वीडियो को देखना मत भूलिए। धन्यवाद।